नमस्कार दोस्तों, हम चाहे छोटे बच्चे हों, विद्यार्थी हों, गृहिणी, कर्मचारी या कोई व्यवसाय करने वाले, जीवन के कर्म क्षेत्र में अपनी बातों को प्रभावी तरीके से रखना हमारी सफलता के लिए बेहद जरूरी है। मगर इसमें एक बड़ी बाधा बन जाती है बोलते समय होने वाली खांसी। दोस्तों, कई बार ये खांसी हमारे काम में अवरोध पैदा करने के साथ ही बड़ी परेशानी का कारण भी बन जाती है। इस वीडियो में मैं पवन शर्मा आज आपसे इसी विषय पर अहम जानकारी साझा करूंगा। खांसी हमारे गले और श्वसन तंत्र में हुए संक्रमण से होती है और ये कई कारणों से हो सकता है। इनमें एक है ऊपरी श्वसन संक्रमण, जिसे आयुर्विज्ञान में URI यानी अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन कहते हैं। इससे होती है सामान्य सर्दी, फ्लू या साइनसाइटिस की समस्याएं। खांसी के अन्य कारणों में शामिल हैं फेफड़ों से संबंधित समस्याएं जैसे ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकियल नलियों की सूजन, अस्थमा, फेफड़ों की नलियों और वायु मार्ग में सूजन और संकुचन की परेशानियां। दोस्तों, खांसी होने के कुछ और कारण भी हो सकते हैं, जैसे गैस्ट्रोओसोफेगल रिफ्लक्स रोग GERD, जो पेट के एसिड को गले की घुटकी में वापस प्रवाहित कर इसमें जलन पैदा कर सकता है। इनके अलावा खांसी धुएं, प्रदूषण या रासायनिक धुएं जैसे उत्तेजक पदार्थों के संपर्क में आने से, कुछ दवाओं जैसे उच्च रक्तचाप के उपचार में उपयोग होने वाली ASE इनहिबिटर से भी हो सकती है। आइए दोस्तों, अब मैं आपसे खांसी के लिए कुछ बेहद कारगर घरेलू उपचारों की जानकारी साझा करता हूँ। इनमें पहला आसान उपाय है बलगम को पतला करने और गले को आराम देने के लिए पर्याप्त मात्रा में तरल पेयों का सेवन। दूसरा है अपने कक्ष की हवा में नमी को जोड़ने के लिए ह्यूमिडिफायर का उपयोग करना। इससे शुष्क हवा से होने वाली खांसी से बचाव हो जाता है। दोस्तों, नमक के पानी से गरारे करने से सूजन कम होती है और गले की खराश भी दूर होती है। इसके साथ ही खांसी के लिए एक प्रभावी औषधि है शहद। ये एक प्राकृतिक एक्सपेक्टोरेंट है जो बलगम को ढीला करने में मदद कर खांसी के समाधान को आसान बना सकता है। तौलिए से अपने सर को ढककर भाप लेना यानी एक्टिव स्टीम इनहेलेशन तेजी से वायु मार्ग को खोलने सहित गले और छाती के जमाव को दूर करने में मदद कर सकता है। दोस्तों, अदरक, हल्दी या मुलेठी को उबाल कर बनाई गई चाय पीने से भी सूजन कम करने और गले को आराम देने में मदद मिलती है। मगर याद रखिए, अगर खांसी एक सप्ताह से अधिक समय तक बनी रहती है या इस दौरान आपको तेज बुखार, सीने में दर्द या सांस लेने में कठिनाई जैसे अन्य लक्षण भी होते हैं, तो हमेशा विशेषज्ञ डॉक्टर की सलाह से ही खांसी का उपचार किया जाना चाहिए। दोस्तों, आइए जानते हैं विभिन्न प्रकार की खांसी के लिए अन्य घरेलू उपचार कौन से हैं। सूखी खांसी होने पर शहद या नींबू के साथ चाय जैसे गर्म तरल पदार्थ पीने से गले को आराम भी मिलता है और खांसी का प्रकोप कम हो जाता है। गीली खांसी में संतरे जैसे विटामिन C से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत और खांसी की गंभीरता को कम करता है। छाती में जमे कफ के लिए थाइम, मुलीन या जंगली चेरी की छाल जैसी सामग्री से बनी हर्बल चाय पीने से बलगम को तेजी से पिघलाने और बाहर निकालने में मदद मिलती है। दिन में 2 से 3 बार भाप लेना भी इसमें सहायक होता है। रात के समय बार बार खांसी होने से सोते समय सिर और शरीर के ऊपरी हिस्से को सहारा देने के लिए तकियों का उपयोग करना इसमें काफी फायदेमंद होता है। दोस्तों, घर और बाहर के वातावरण में होने वाली एलर्जी भी खांसी का कारण बन सकती है। इसलिए अपनी सेहत और उम्र के मुताबिक यथासंभव आप धूल, पालतू जानवरों के बाल, फर या पराग जैसे ट्रिगर्स से बचने का प्रयास करें। इससे आप एलर्जी वाली खांसी की परेशानी कम कर सकते हैं। लगातार खांसी होने पर आप गहरी सांस लेने के अभ्यास करने या नेजल स्प्रे का उपयोग कर वायु मार्ग को साफ रखने और लगातार खांसी की संभावना को कम करने में मदद पा सकते हैं। दोस्तों, खांसी से स्थायी समाधान चाहते हैं तो धूम्रपान को छोड़ना ही बेहतर होगा। खांसी सहित कई अन्य स्वास्थ्य समस्याएं भी धूम्रपान से और गंभीर हो सकती हैं। खांसी के लिए अतिरिक्त घरेलू उपचारों में शामिल हैं नाक में खारा स्प्रे या नेटी पॉट का उपयोग। इससे बलगम जल्दी बाहर आ जाता है। सूप या शोरबा जैसे गर्म तरल पदार्थों का सेवन करने से गले को आराम मिलता है और सर्दी से संबंधित खांसी के लक्षणों से राहत मिलती है। अस्थमा से जुड़ी खांसी में सोने से पहले गर्म या सामान्य स्नान करने से वायु मार्ग को आराम मिलता है और रात में खांसी की संभावना कम हो जाती है। एसिड रिफ्लक्स के कारण होने वाली खांसी में कम मात्रा में बार बार भोजन करना और एसिड रिफ्लक्स को बढ़ाने वाले खाद्य पदार्थों से बचना कारगर होता है। धूल
और प्रदूषण के कारण होने वाली खांसी से बचाव के लिए अपनी खिड़कियां बंद रखने और हवा से धूल, प्रदूषण और अन्य परेशानियों को दूर करने के लिए एयर प्योरीफायर का इस्तेमाल करना चाहिए। वायरल संक्रमण से संबंधित खांसी के लक्षणों से राहत पाने के लिए डॉक्टर की सलाह से उपयुक्त कफ सिरप, डीकंजेस्टेंट या एंटी हिस्टामाइन लेने की कोशिश करें। दोस्तों, ये घरेलू उपचार अन्य महंगे और कठिन विकल्पों की तुलना में कुछ प्रकार की खांसी में बेहतर काम कर सकते हैं। इसके बावजूद अगर खांसी लंबे समय तक बनी रहती है या बुखार, सीने में दर्द या सांस लेने में कठिनाई जैसे अन्य लक्षणों के साथ होती है तो बेहतर उपचार के लिए विशेषज्ञ डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करने के साथ ही नोटिफिकेशन पैनल पर बेल आइकॉन का बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। शुक्रिया दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए विषय के साथ। नमस्कार।